हाय फ्रेंड, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आप बोल रहे थे खांसी के लिए, खांसी का कूक, मुल्तानी कूका बहुत ही बेहतरीन सिरप है। आयुर्वेदिक में आता है ये। सूखी और मलगम वाली खांसी, सर्दी जुकाम, गले की खराश आदि में उपयोगी। अच्छा स्वाद है एवं बहुत ही बेहतरीन सिरप है। किसी भी मेडिकल पे मिल सकता है कूका मुल्तानी सिरप। सर्दी चल रही है, सर्दी के लिए बहुत खासकार सिरप है ये। इसका प्राइस है 110 रुपये। कहीं भी मेडिकल स्टोर पे मिल सकता है ये दोस्तों। खांसी में तुरंत आराम देता है। कूका मुल्तानी सिरप है, तुलसी से बना हुआ है ये सिरप।